ये देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं आज के ब्लॉग में, ये आज सुबह के नाश्ते के लिए फिर आ गई है। अब इसको फिर भजिया चाहिए। ये इसका भजिया ये मैं ले रहा हूँ अपने पास। वो देख रही है वहाँ से, वो देखिए दिख गया उसे। अभी अपना भजिया लेगी। वो आ गई। भजिया बहुत पसंद है इसे। सुबह नाश्ते में चाहिए, रात को लंच में, डिनर में चाहिए। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।